हेलो दोस्तों, ये मैंने अभी अपने बेबी के लिए बाथ शावर कैप जो थी वो ऑनलाइन की थी दोस्तों, वो मुझे मिल गई है। और ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर की थी। आप देख सकते हैं इस टाइप की कैप होती है। इसको बेबी के हेड में लगा के उसको माउथ और आँख में पानी जाने से बचाने के लिए इसको यूज़ करते हैं। और ये जो कि वो काफ़ी सॉफ्ट भी लग रही है। और दोस्तों हम इसको यूज़ करके देखेंगे कितना पानी ये बचा पाती है या कि नहीं। और ये 120 रुपीज़ के समथिंग मुझे मिली है। आप देख सकते हैं बेबी नीचे कानों में इसको ढका जाएगा। हाँ, इस टाइप से लगा के नहला सकते हैं बेबी को। तो आप देख सकते हैं